नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। आज की वीडियो में कुछ नया सीखने वाले हैं। आज के वीडियो में हम जानेंगे हैंड पंप में आवाज़ क्यों करता है। कुछ दोस्तों के कमेंट पर यह वीडियो है। आप देखे होंगे कि हैंड पंप चलाते समय चों चों की आवाज़ सुनाई देती है, जो कि काफ़ी बेकार लगती है। चलिए दोस्तों, चों चों की आवाज़ के बारे में जान लेते हैं क्यों आता है। यहाँ आप देख रहे हैं इस हैंड पंप को चलाने से चों चों की आवाज़ आ रही है। कैसे ठीक करेंगे? सबसे पहले आपसे अनुरोध है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हैंड पंप में से आवाज़ आने के कई कारण हैं। जब हम हैंड पंप नया वाटर पानी उठाने वाला लगाते हैं तो किसी हैंड पंप में आवाज़ आती है। आवाज़ कुछ दिनों बाद स्वतः बंद हो जाती है। इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन बरसात के समय में कुछ हैंड पंप में चों चों की आवाज़ आती है। इसका कारण यह है कि बरसात से हैंड पंप भीग जाता है। हैंडल जहां से मूव करता है वहां जंग लग जाती है, या बिना जंग लगे भी घर्षण के कारण चों चों की आवाज़ आती है। हैंडल के द्वारा आ रहे आवाज़ को ठीक करने के लिए जला मोबिल डालेंगे या फिर सिलाई मशीन का जो तेल होता है उसको डाल देंगे। आवाज़ कुछ समय के बाद बंद हो जाएगा। हैंड पंप में जो यह राड है, चलाने पर अगल बगल सटता है तो इसमें से आवाज़ आती है। इस राड में कपड़े की सहायता से इसमें तेल लगा देंगे तो आवाज़ नहीं आएगी। यहाँ देखिए, इस तरह से तेल इसमें डालेंगे। इस तरफ भी तेल डाल देंगे और दूसरी तरफ जो है वहाँ भी तेल डाल देंगे। थोड़ा सा खिसका करके इधर उधर कर देंगे ताकि तेल बराबर लग जाए। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।